वाहेगुरु जी का खालसा वाहेगुरु जी की फतेह। ताज असीं पुज्जे आ गुरुद्वारा शहीदा साहिब जिथे कि संगत जिहड़ी है इतवार वाले दिन फिर चपहरा कट्टण वास्ते आई है ते उस विच अज गुरुद्वारा साहिब के अंदर काफ़ी तब्दीलियां कीतियां गईयां ने ताकि संगत जिहड़ी है आराम नाल बैठ के इस चपहरा साहिब दे विच सेवा कर सकन तां अपना चपहरा कट सकन। तो इस दे विच सब तो पहले संगत का इकट्ठ दिखा रहे हैं कि तुसीं देखो कि किस तरीके दे नाल एक सुर दे विच बैठ के संगत जिहड़ी है इत्थे चपहरा साहिब का पाठ कट्टण वास्ते आईयां ने। तो संगत जिथे पुजी है तो दूजे पासे असी देख सकते हैं कि सेवादार भी जिहड़े ने इत्थे पुजदे ने। तो सब तो वड्डी अहम तब्दीली हुण इधर की गई है, तुसी देख सकते हो कि जो तुसी बाबा दीप सिंह दे सचखंड तो मत्था टेक के बाहर निकलते सो तो इस जगह के उत्ते जोत जिहड़ी है उत्थे जगदी सी। तो इत्थे संगतां जिहड़ियां ने जोत दे अगे आगे मत्था टेकदियां सी, जोत साहब दे अगे मत्था टेकदियां सी। तो नाल ही नाल इत्थों जिहड़ा है घिओ दा जिहड़ा है एक प्रसाद लैके जांदी सी, लेकिन इत्थों दी ਉਹ ਵੀ ਜਗ੍ਹਾ ਅੱਗੇ ਲੈ ਕੇ ਦਿੱਤੀ ਗਈ ਹੈ। ਤਾਂ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਇੱਥੇ ਸੰਗਤ ਆਰਾਮ ਨਾਲ ਬੈਠ ਸਕਦੀ ਹੈ। ਤਾਂ ਜੋਤ ਸਾਹਿਬ ਦਾ ਜਿਹੜੀ ਜਗ੍ਹਾ ਹੈ ਉਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੀ ਤਬਦੀਲੀ ਕੀਤੀ ਗਈ ਹੈ ਤਾਂ ਕਿ ਸੰਗਤ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਵੱਧ ਤੋਂ ਵੱਧ ਬੈਠ ਸਕੇ। ਤਾਂ ਇਹ ਤਸਵੀਰਾਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਅਸੀਂ ਜਿਹੜੀ ਨਵੀਆਂ ਤਬਦੀਲੀਆਂ ਹੋਈਆਂ ਤਾਂ ਕਿ ਸੰਗਤ ਵੱਧ ਤੋਂ ਵੱਧ ਬੈਠ ਸਕਣ। ਅਕਸਰ ਤੁਸੀਂ ਇੱਥੋਂ ਆ ਕੇ ਜੋਤ ਸਾਹਿਬ ਦੇ ਕੋਲ ਆ ਕੇ ਇੱਥੇ ਆ ਕੇ ਆਸ਼ੀਰਵਾਦ ਲੈਂਦੇ ਸੀ ਤਾਂ ਉੱਥੋਂ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਆਸ਼ੀਰਵਾਦ ਲੈ ਕੇ ਉੱਥੋਂ ਦੀ ਬਕਾਇਦਾ ਤੌਰ 'ਤੇ ਘਿਓ ਸੰਗਤਾਂ ਵੱਲੋਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਨੇ ਇੱਥੇ ਚੜ੍ਹਾਇਆ ਜਾਂਦਾ ਸੀ ਤਾਂ ਬਕਾਇਦਾ ਤੌਰ ਦੇ ਉੱਤੇ ਉਸਦਾ ਪ੍ਰਸ਼ਾਦ ਵੀ ਲਿੱਤਾ ਜਾਂਦਾ ਸੀ। ਲੇਕਿਨ ਉੱਥੇ ਵੀ ਤਬਦੀਲੀ ਕੀਤੀ ਗਈ ਹੈ ਤਾਂ ਤੁਸੀਂ ਦੇਖੋ ਬਿਲਕੁਲ ਜਿੱਥੋਂ ਦੀ ਤੁਸੀਂ ਮੱਥਾ ਟੇਕ ਕੇ ਬਾਹਰ ਨਿਕਲਦੇ ਸੀ ਤਾਂ ਉਸ ਦੇ ਬਾਹਰ ਕਿਸ ਤਰੀਕੇ ਦੇ ਨਾਲ ਸੰਗਤਾਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਨੇ ਆਉਂਦੀਆਂ ਨੇ। ਤਾਂ ਤਸਵੀਰ ਤੁਹਾਨੂੰ ਅਸੀਂ ਗੁਰਦੁਆਰਾ ਸਾਹਿਬ ਦੇ ਅੰਦਰ ਦੀ ਵੀ ਵਿਖਾਉਣ ਦੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਕਿ ਕਿਸ ਤਰੀਕੇ ਦੇ ਨਾਲ ਇੱਥੇ ਸੰਗਤਾਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਨੇ ਮੱਥਾ ਟੇਕਣ ਵਾਸਤੇ ਆ ਰਹੀਆਂ ਨੇ। ਤਾਂ ਲੱਖਾਂ ਦੀ ਤਦਾਦ 'ਚ ਸੰਗਤਾਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਨੇ ਇੱਥੇ ਆ ਰਹੀਆਂ ਨੇ। ਤਾਂ ਤੁਸੀਂ ਵੇਖੋ ਕਿ ਹਰ ਕੋਈ ਵਿਅਕਤੀ ਆਪਣੀ ਵਾਰੀ ਦਾ ਇੰਤਜ਼ਾਰ ਕਰਦਾ ਹੈ ਕਿ ਕਿਸਨੇ ਉਹਦੀ ਵਾਰੀ ਆਵੇ ਅਤੇ ਉਹ ਮੱਥਾ ਟੇਕੇ। ਤਾਂ ਇਹ ਤਸਵੀਰਾਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਅਸੀਂ ਗੁਰਦੁਆਰਾ ਬਾਬਾ ਦੀਪ ਸਿੰਘ ਦੀਆਂ ਸਾਂਝੀਆਂ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ ਤਾਂ ਕਿਵੇਂ ਗੁਰੂ ਪਿਆਰੀ ਸੰਗਤ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਇੱਥੇ ਮੱਥਾ ਟੇਕਦੀ ਹੈ ਅਤੇ ਕਿੱਥੇ ਜਿਹੜਾ ਇੱਥੇ ਪਾਠ ਵੀ ਕੀਤਾ ਜਾ ਰਿਹਾ ਹੈ। ਤਾਂ ਪਾਠ ਵਾਸਤੇ ਜਿਹੜੇ ਸੇਵਾਦਾਰ ਨੇ ਉਹ ਇੱਥੇ ਆਉਂਦੇ ਨੇ ਤਾਂ ਪਾਠ ਦੀ ਸੇਵਾ ਵੀ ਕਰਦੇ ਨੇ। ਤਾਂ ਸਾਰੇ ਸੰਗਤਾਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਨੇ ਇੱਕ ਸੁਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਇੱਥੇ ਸੇਵਾ ਕਰਦੀਆਂ ਨੇ। ਅਤੇ ਤੁਸੀਂ ਬਾਹਰ ਦੀ ਤਸਵੀਰ ਦੇਖ ਸਕਦੇ ਹੋ ਕਿ ਕਿਸ ਤਰੀਕੇ ਦੇ ਨਾਲ ਪੂਰੇ ਦੇਸ਼ ਭਰ ਤੋਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਨੇ ਸੰਗਤਾਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਇੱਥੇ ਆ ਕੇ ਸੇਵਾ ਕਰਦੀਆਂ ਨੇ, ਇੱਥੇ ਪਾਠ ਕਰਦੀਆਂ ਨੇ। ਚਪਹਿਰਾ ਸਾਹਿਬ ਦੀ ਇਹ ਖੂਬਸੂਰਤ ਤਸਵੀਰਾਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਅੰਮ੍ਰਿਤਸਰ ਸਾਹਿਬ ਤੋਂ ਦਿਖਾ ਰਹੇ ਹਾਂ, ਬਾਬਾ ਦੀਪ ਸਿੰਘ ਦੇ ਗੁਰਦੁਆਰੇ ਬਾਬਾ ਸ਼ਹੀਦਾ ਸਾਹਿਬ ਤੋਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਇਹ ਅਸੀਂ ਦਿਖਾ ਰਹੇ ਹਾਂ। ਤਾਂ ਦੂਸਰਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦਿਖਾ ਰਹੇ ਹਾਂ ਕਿ ਕਿਸ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਜਿਹੜਾ ਜੋਤ ਦਾ ਜੋਤ ਸਾਹਿਬ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਜਗ੍ਹਾ ਸੀ ਉਸਦੇ ਵਿੱਚ ਤਬਦੀਲੀ ਕੀਤੀ ਗਈ ਹੈ। ਤਾਂ ਉੱਥੇ ਇਸ ਨੂੰ ਅੱਗੇ ਲੈ ਕੇ ਜਾਇਆ ਗਿਆ ਹੈ ਤਾਂ ਕਿ ਸੰਗਤ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਜਿਹੜੀ ਮੱਥਾ ਟੇਕ ਕੇ ਬਾਹਰ ਆਵੇ ਤਾਂ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਉੱਥੇ ਹੀ ਉਹ ਆਪਣਾ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਜੋਤ ਸਾਹਿਬ 'ਤੇ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਘਿਓ ਚੜ੍ਹਾ ਸਕਣ। ਤਾਂ ਅਸੀਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੱਸਣਾ ਚਾਹਾਂਗੇ ਇਹ ਸਾਰਾ ਨਜ਼ਾਰਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦਿਖਾਉਂਦੇ ਹਾਂ ਕਿ ਕਿਵੇਂ ਸੰਗਤਾਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਨੇ ਹੁੰਮੂ ਆ ਕੇ ਇੱਥੇ ਆ ਰਹੀਆਂ ਨੇ। ਤਾਂ ਕੁਛ ਤਬਦੀਲੀਆਂ ਕੀਤੀਆਂ ਗਈਆਂ ਨੇ ਤਾਂ ਕਿ ਵੱਧ ਤੋਂ ਵੱਧ ਸੰਗਤਾਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਨੇ ਗੁਰੂ ਘਰ ਵਿਖੇ ਨਤਮਸਤਕ ਹੋ ਸਕਣ। ਤਾਂ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਇਹ ਜਿਹੜਾ ਅੱਜ ਚਪਹਿਰਾ ਸਾਹਿਬ ਕੱਟਣ ਵਾਸਤੇ ਜਿਹੜੀਆਂ ਸੰਗਤਾਂ ਆ ਰਹੀਆਂ ਨੇ ਤੁਸੀਂ ਦੇਖੋ ਕਿ ਸਾਰ ਲੋਕ ਇੱਕ ਸ਼ਰਧਾ ਦੇ ਨਾਲ ਇੱਥੇ ਆਏ ਨੇ। ਹਰ ਕੋਈ ਆਪਣਾ ਮਾਈ ਭਾਈ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਆਪਣੀ ਸ਼ਰਧਾ ਅਨੁਸਾਰ ਇੱਥੇ ਪਹੁੰਚਦਾ ਹੈ ਅਤੇ ਇਕੱਲੇ ਗੁਰਦੁਆਰਾ ਸਾਹਿਬ ਦੇ ਅੰਦਰ ਹੀ ਨਹੀਂ ਬਲਕਿ ਗੁਰਦੁਆਰਾ ਸਾਹਿਬ ਦੇ ਬਾਹਰ ਵੀ ਲੋਕ ਜਿਹੜੇ ਬੈਠ ਕੇ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਇਸ ਚੁਪਹਿਰਾ ਸਾਹਿਬ ਦਾ ਪਾਠ ਕਰਦੇ ਨੇ। ਤਾਂ ਇਹ ਜਿਹੜੀਆਂ ਤੁਸੀਂ ਦੇਖ ਸਕਦੇ ਹੋ ਕਿ ਤੁਹਾਨੂੰ ਜਿਹੜੀ ਅਸੀਂ ਅੱਜ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਸੀ ਜੋਤ ਸਾਹਿਬ ਦੀ ਜਗਦੀ ਜਗ੍ਹਾ ਦੇ ਵਿੱਚ ਤਬਦੀਲੀ ਕੀਤੀ ਗਈ ਹੈ ਤਾਂ ਜੋਤ ਸਾਹਿਬ ਦੀ ਜਗ੍ਹਾ ਇੱਕ ਅਲੱਗ ਕਰ ਦਿੱਤੀ ਗਈ ਹੈ। ਤਾਂ ਉੱਥੇ ਜਿਹੜੀਆਂ ਸੰਗਤਾਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਇੱਥੇ ਬੈਠ ਕੇ ਜਿਹੜੀਆਂ ਨੇ ਇੱਥੇ ਸੰਗਤਾਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਨੇ ਆਪਣੀ ਵਾਰੀ ਦਾ ਇੰਤਜ਼ਾਰ ਕਰੀਏ। ਲੇਕਿਨ ਦੂਸਰੇ ਪਾਸੇ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਕਾਫੀ ਤਬਦੀਲੀਆਂ ਕੀਤੀਆਂ ਗਈਆਂ, ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕੀਤੀ ਜਾ ਰਹੀ ਹੈ ਕਿ ਵੱਧ ਤੋਂ ਵੱਧ ਜਗ੍ਹਾ ਨੂੰ ਯੂਟੀਲਾਈਜ਼ ਕੀਤਾ ਜਾਵੇ। ਔਰ ਉਸ ਦੀ ਤਸਵੀਰ ਤੁਸੀਂ ਦੇਖੋ ਦੂਸਰੇ ਪਾਸੇ ਜਿਹੜੀ ਇਮਾਰਤ ਤਿਆਰ ਹੋ ਰਹੀ ਹੈ ਉਸ ਇਮਾਰਤ ਦੇ ਉੱਪਰ ਕਿਸ ਤਰੀਕੇ ਦੇ ਨਾਲ ਸੰਗਤ ਇੱਥੇ ਬੈਠ ਕੇ ਪਾਠ ਕਰਦੀਆਂ ਨੇ। ਔਰ ਤੁਸੀਂ ਦੇਖੋ ਕਿ ਬਿਨਾਂ ਕਿਸੇ ਡਰ ਬਿਨਾਂ ਕਿਸੇ ਖੌਫ ਦੇ ਸਿਰਫ ਮਹਾਰਾਜ ਦਾ ਸ਼ੁਕਰਾਨਾ ਕਰਨ ਵਾਸਤੇ ਇੱਕ ਪਾਠ ਕਰਨ ਵਾਸਤੇ ਸੰਗਤਾਂ ਆਉਂਦੀਆਂ ਨੇ। ਕੁਝ ਸੰਗਤਾਂ ਨਾਲ ਵੀ ਗੱਲਬਾਤ ਕਰਨ ਦੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰਾਂਗੇ ਜਿਹੜੀ ਕਿ ਇੱਥੇ ਜਿਹੜੀਆਂ ਨੇ ਸੇਵਾ ਕਰਨ ਵਾਸਤੇ ਆਈਆਂ ਨੇ। ਤਾਂ ਬਾਬਾ ਕੀ ਕਹਿਣਾ ਚਾਹੋਗੇ, ਆਇਓ ਤੁਸੀਂ ਇੰਨਾ ਅਲੌਕਿਕ ਨਜ਼ਾਰਾ ਵੇਖਿਆ ਕਿਤੇ, ਕਿਉਂਕਿ ਜਿਸ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਸੰਗਤ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਹਰ ਧਰਮ ਦੀ ਇੱਥੇ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਇੱਕ ਸੁਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪਾਠ ਕਰਦੀਆਂ ਨਜ਼ਰ ਆਉਂਦੀਆਂ। ਬਿਲਕੁਲ ਜੀ ਬਿਲਕੁਲ, ਇਹ 'ਚ ਕੋਈ ਸ਼ੱਕ ਨਹੀਂ ਜੀ। ਪਿਛਲੇ 4 ਕੁ ਮਹੀਨਿਆਂ ਤੋਂ ਜਿਹੜਾ ਸੰਗਤ ਦਾ ਹੜ੍ਹ ਆਇਆ ਵਾ, ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਕੁਝ ਜਿਹੜੇ ਡੇਰੇਦਾਰ ਉਹਨਾਂ ਤੋਂ ਸੰਗਤ ਦਾ ਮੋਹ ਭੰਗ ਹੋਇਆ ਵਾ। ਚਲੋ ਜਿਹੜਾ ਆਪਣੇ ਲੈਵਲ 'ਤੇ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਵੀਰਾਂ ਪ੍ਰਚਾਰ ਕੀਤਾ ਜਾਂ ਸਭਾਵਾਂ ਜਾਂ ਸੰਸਥਾਵਾਂ ਕਰ ਰਹੀਆਂ ਵਾ, ਬੜਾ ਵਧੀਆ ਉਪਰਾਲਾ ਜੀ। ਗੁਰੂ ਘਰ ਬਾਬਾ ਦੀਪ ਸਿੰਘ ਦੇ ਸਥਾਨ 'ਤੇ ਅਸੀਂ ਵੀ ਆਉਂਦੇ ਹਾਂ,
ड्यूटी भी करते हैं पर इन्ना हड़ पहलों कभी नहीं देखे जी। गुरु ग्रंथ साहब महाराज के नाल जुड़न का इस तो सुनहरा मौका कितने हो सकता जी दुनिया च दुनिया भर की गल कर रहे? बिल्कुल नहीं बिल्कुल, ये बहुत वधिया उपराला। चलो चपहरा साहब जिवें भी संगतां ने शुरू किया, संगतां का हाड़ आउंदा गुरु ग्रंथ साहब नाल संगत जुड़ रही, गुरबाणी नाल जुड़ रही। ये संगत ये किसी इवेंट दे नहीं बल्कि कोई समागम नहीं, आप मुहारे संगत आती है? बिल्कुल जी, चाहे अं मैनेजमेंट का हिस्सा वा असी, मैं तकरीबन देखा जिन्हें असी मुश्किल देखी दी कि इतने प्रबंध करने वाला असी वो करीदा उदों अगे गांह मुश्किल वधदियां जांदियां कि साहब की जोत साहब की जी जगह तब्दील की गई है। जो साहब जिहड़ा पिछले पहला जिहड़ी संगत सी उन्होंने बाहर लंघन तो बड़ी मुश्किल आउंदी सी, इस करके मैनेजर गुरद्वारा शहीदगंज साहब जी ने संगतां दे सुझाव मुताबक उपराला किया कि आपां जोत नूं दूसरे पासे शिफ्ट करके देखिए कि जिहड़ा संगत नूं मुश्किल ना आवे। इत्थे कुछ जगह भी बनी लोकां वास्ते काफ़ी? बिल्कुल जी बिल्कुल, संगत भी आराम नाल जोत दे अपना दर्शन कर रही है, घ्यो लै रहे हैं क्योंकि घ्यो की बड़ी महत्वता खैर खैर अमृतसर की गल की जाए तो। बिल्कुल जी बिल्कुल, तो बिल्कुल तुम तस्वीर दूजे पास साझिया कि कुछ तब्दीलिया के नाल जरा तुम वेखो संगत किमें इतने आई ने तो गुरद्वारा साहब के बाहर की तस्वीर भी साझी करा, लेकिन सब तो पहले तस्वीर में तुम देखो कि जी इमारत निर्माणधीन है उत्थे किमें बैठ के संगत वालों जरा है इतने प्रयास किया जा रहा है, इतने सेवा की जा रही, चपहरा साहब का पाठ कटिया जा रहा है और गुरुद्वारा साहब के अंदर नहीं बाहर की तस्वीर भी तुम साझी करते किस तरीके संगत जी है इतने नतमस्तक होने वास्ते पुजी हुई है। शहीद साहब के बाहर दिया ने तो देख सकते हो कि चपहरा साहब कट्ट वास्ते जिते संगत पुज रही ने तो उत्थे सेवादार भी ने, पर दूर दूर तक जिथे भी तुहाडी नज़र जाएगी उत्थे संगत जी है तुहानू नज़र आएगी। तो यह दृख जरा है ये अलौकिक दृख जरा है वो गुरद्वारा शहीद साहिब के बाहर का है, तुम वेख सकते हो कि सड़क के उत्ते बैठ के किवें तरीके संगत जीरिया ने चपहरा कटदिया ने, किवें जे गुरद्वारा साहिब के आन जान के जे रस्ते ने उस दे बाहर ही संगत बैठ जाती है और जरा गलियारा बनया है उत्त भी संगत बैठ के चपहरा कटदिया ने, इस जे होर भी इतने सेवादार ने सेवा करते नज़र आते हैं, कोई पक्षी झलन की सेवा कर रहा है तो दूसरे बन्ने कोई व्यक्ति जल की सेवा कर रहा है, कोई नौजवान जल की सेवा कर रहा है, पर यह अलौकिक नज़ारा तो दुनिया के किसी भी कोने ते नहीं मिलेगा कि जिथे इन्नी ज़्यादा भक्ति श्रद्धा जरा है उसका एक अलौकिक जरा है नज़ारा वेखन मिलेगा। तो यह नज़ारा असं तुम्हें दिखा रहे सड़क के दूजे पास भी तुम देखो कि यह वो एंट्री गेट है जितों की मुख्य द्वार तो संगत जी है सचखंड श्री हरिमंदर साहब विखे नतमस्तक हो जाती है, तो उत्थे इस तरीके संगत जीरिया ने एकत्रित होदियां ने क्योंकि गुरद्वारा साहब के अंदर जरा है संगत ज़्यादा नहीं जा सकती क्योंकि जिसनी गुरद्वारा साहब के अंदर जाने की कपैसिटी है उत्थे संगत चले जाती है, लेकिन उस तो बाद जरा है संगत जीरिया बाहर रह जाए वो बाहर वापसी नहीं जांदियां बल्कि जिस जगह के उत्ते ही उन्होंने स्थान मिलता है उत्थे बैठ के ही इस चपहरा साहब की सेवा कर दिया नज़र आदि ने। तो ये तस्वीर तुम असी खास तौर पर अब साझिया कीतियां ने क्योंकि अज कुछ मौसम की तब्दीली सी, तो जिस तरीके जरा है शमियाने जे हटा दिते गए थे तो लोग जे ने किस तरीके धुप च बैठ के जे ने इतने जरा है तुम देखो चपहरा साहब की सेवा कर रहे, दूसरे पास रामगढ़िया गेट है तो उत्थे जरा बाहर जाने रस्ता है तुम देखो पूरे रस्ते गलिया सड़क बाजार घर जे ने वह भी बिल्कुल भर चुके ने, पार्किंग पूरी भर चुकिया ने, तो यह नज़ारा दूसरे पास तुम दिखाने तुम देखो कि मोटरसाइकिल की पार्किंग होंगी है जिते कि संगत जीरिया ने इस वेले बैठ के चपहरा साहब की पाठ जरा है कर आदि है, तो कुछ संगत गल करा वाहगुरु जी का खालसा वाहगुरु जी की फतेह। भाई साहब की कहना चाहोगे जिते आए जी? बहुत सतगुरु की कृपा जी महाराज बाबा शहीद साहब मेहर प्रयात के सतगुरु दूसरे पासे जिहड़े बाहर दी दलीज आ उत्थे देखो किवें तरीके नाल लोग सड़कां दे उत्ते बैठ के अक्सर सुनिया सी, तुसीं इह देखो कि लोग जिहड़े सड़कां दे बैठे ने तां सेवा करदे नज़र आ रहे ने, तां साडे नाल मैनेजर साहब मौजूद ने। वाहगुरु जी का खालसा वाहगुरु जी की फतेह। मैनेजर साहब ड्यूटी ताड़ी भी फिर लगी रहती है इस मौके संगत दे जरा देखभाल करने वास्ते। वाहगुरु जी का खालसा वाहगुरु जी की फतेह। क्योंकि ड्यूटी फिर इस तरह ही है जी, ड्यूटी दे जो संगत का सारा बन्ने वेखना पैंदा वा भी कोहे बन्ने कोई दिक्कत नहीं आ रही, इस करके सारे अज अं पिछों बेसमेंट धोंदे होए तो रोड से हुण चक्कर मार के वेखण डए हां कि किसी रकम की कोई संगत नूं प्रॉब्लम नहीं गी।
इस करके फिर वो बंदी अज इधर आए हैं पिछे हो गए इधर गेड़ा मार के इधर लंघ रहे हैं जी। प्रबंध गुरुद्वारा साहब तो होंगे लेकिन हम सड़क पर भी प्रबंध वेखने पैंते क्योंकि संगत जिहड़ियां ने सड़क पर ही बैठी ने। महाराज वेखने पैंदे आ गुरु घर आए हैं जी शहीदां दे दर ते संगत आई है साडी जिम्मेवारी है जी सारे बन्ने ख्याल रखना भी कोई मोटरसाइकिल लाउंदे आ कोई किसी तरीके रोड से बैठे किसी कोई प्रॉब्लम तो नहीं होगी वो सारे वेखण वास्ते फिर मैंने होर भी संगत वास्ते किस तरह के इंतजाम किए जाते क्योंकि असी दिखाया से पिछली दो दरवाजे खोल दिए गए ने एक नवा दरवाजा जरा एग्जिट वास्ते बनाया गया होर कि उपराले किए जा रहे अंदर तुम अज वेख्या होना नवा ही काम किया जी जोत जोत आ बाबा जिथे लोग आन के बाबा जी के उ नमस्कार करते उन्होंने पिछले लै गए जी अं अज तो इस तरह हूँ वेखो अगे जिमें जिमें महाराज कृपा करूगा प्रबंध करी जावे जी प्रबंध जे संगत वधेगी तो जोश वधूगा संगत की सेवा कर महाराज बिल्कुल जी साढ़े तो वध ही रहा जी संगत नूं वेख के ही खुश हो रहे हैं जी ताडे खुशी दे दौर ताडे तुसीं वेख ही रहे जी जी उस करके चक्कर लगा रहे हैं जी अं सेवा जारी रहेगी महाराज सेवा जारी रहेगी जी वेखो जी तो बिल्कुल तुसीं वेखो कि हौसले भी बुलंद ने तो उन्होंने कहा कि शहीद सिंघां दे गुरुद्वारा साहब ने तो उत्थे जिहड़ा है असीं सेवा वास्ते तैयार हाँ तो यह तस्वीर तुहानूं सांझी कर रहे हैं कि किस तरीके लोग तुसीं वेखो सड़क पर बैठ के जिहड़ा है इत्थे चपहरा साहब कट्टण आ रही ने तो उसकी तस्वीर साझी की है तो जिस तरीके नवीं कुछ डिवेलपमेंट्स हुई ने शहीद साहब के अंदर जिथे तुम जोत साहब के अगे मत्था टेकते उतों जे लोग घ्यो लेंदे सन तो उत्थे भी जरा है बदलाव कर दिया गया है जिस तरीके संगत वधदी पई है तो उस तरीके जरा है बदलाव हो रहे हैं तो संगत का वड्डा इकट्ठ जरा है अज गुरद्वारा दीप सिंह बाबा शहीद साहिब विखे वेखन मिल रहा है। कैमरामैन अर्श के नाल सुमित खन्ना ग्रेट पंजाब टीवी अमृतसर।